स्टूडेंट्स वी यू खानपुर केम्पस में खुश आमदीद आज की इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक है वो है कि आपका टर्म एग्ज़ाम तो हो गया है तो अब उसके बाद आपने क्या करना है ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में आपके सामने आपका चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो नेक्स्ट वीडियो है वो आप तक पहुँच सकें क्योंकि जब तक आप बेल आइकॉन प्रेस नहीं करते आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मसूल नहीं होता और कोई इम्पोर्टेंट वीडियो आपसे मिस हो सकती है जो आपके फायदेमंद हो सकती है तो आप जानते हैं कि मिड टर्म एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं चौदह जनवरी को लास्ट पेपर था अब वो पेपर जिनका उर्दू वगैरह है या कोई रिशडूल पेपर है वो होने उर्दू का पेपर जिनका है वो होगा 19 को ये हैंड रिटन पेपर होगा और इसमें जो एम होंगे वो आपको बता दें कि वो कंप्यूटराइज होंगे यानी आधा पेपर उनका कंप्यूटर पे होना है और आधा पेपर उनका पेपर के ऊपर होगा जो शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन है आठ नंबर के वो पेपर के ऊपर वो लिखेंगे हाथ से इसके बाद जो यहाँ तक उन्नीस तक पेपर कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद जिन्होंने रिशेड्यूल किया हुआ है पेपर ये छोड़ा था किसी वजह से आपके साथ एक मैंने वीडियो शेयर की थी तो वो पेपर होंगे 21 को यानी 21 तारीख तक हर किसी के पेपर मेड के ख़त्म हो जाएंगे मोस्टली जो 99% पेपर्स परसेंट हैं वो 14 जनवरी तक ख़त्म हो चुके हैं तो अब आपने करना क्या है अब आप के ये सवाल होंगे कि कितनी छुट्टियां हैं दरमियान में और उसके बाद आगे क्या होना है सिलेबस क्या होगा क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ये याद रखें अगर हम यहाँ देखें तो वीडियो का टॉपिक है कि एग्ज़ाम मुकम्मल हो गया अब आप आगे क्या करना है क्या मिड के बाद छुट्टियाँ हैं तो एक चीज़ जेन में रख लें कि छुट्टियाँ कोई नहीं होती मिड के बाद वो इस वजह से कि अगर हम यहाँ देखें उसको एकेडमिक कैलेंडर को तो हमें नज़र आता है कि जो हमारा एग्ज़ाम्स हुआ है मिड मि टर्म वो दो जनवरी को हुआ था ये सत्ताईस को होना था पहले सत्ताईस डेट थी लेकिन ये यूँ समझ लें कि पाँच दिन लेट हुआ है और ये लिखा हुआ है सतईस फेब इसका मतलब है कि अगर ये पाँच दिन आगे बढ़ा है तो ये भी पाँच दिन आगे बढ़ सकता है ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन है लेकिन हो सकता है और ये बिल्कुल सत्ताईस फेब को हो तो दरम्यान में आप दिन देख लें कितने हैं सत्ताईस अगले दिन के और पंद्रह इस दिन के आज सोलह तारीख है तो आधा महीना ये गुजर चुका है आपके पास इतने दिन हैं और इसमें आपने आप फाइनल की तैयारी करनी है छुट्टियाँ ख़त्म हैं और आपने अगर अपने पेपर कंप्लीट हो गई हैं तो फौरन एल एम की तरफ जाएं अपने वीडियोस जो आपके पेंडिंग हैं वो देखें और अपने जो भी प्रोग्रेस रिपोर्ट आपकी शो हो रही है अगर आप वहाँ पे एबसेंट हैं तो वो सारी की सारी चीज़ें आप लाजमी कंप्लीट कर लें क्योंकि अब फौरी तौर पर जैसे ही क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं दोबारा से तो फिर आपके असाइनमेंट आने शुरू हो जाएंगी क्विज़ आना शुरू हो जाएंगे फिर वैसे कि वैसे एक्टिविटीज तो थोड़े देना है और इसके बाद फाइनल टर्म एग्ज़ाम है तो जिसमें सिलेबस हाफ के करीब आपका होना है वो इस तरह है कि मिड तक हाफ़ सिलेबस था यानी साढ़े सात टोटल पंद्रह वीक हैं तो उसमें साढ़े सात हफ्ते का सिलेबस जो था वो शामिल किया गया था इसके बाद जो आगे साढ़े सात हफ्ते बचने हैं उसके अंदर भी जो बाकी सिलेबस है जिनके टॉपिक्स हैं यहाँ पर सो सौ शोहरा एक सौ तीन सत्तर ये ये टॉपिक्स होते हैं और बाकी लेक्चर जो होते हैं वो आपको यहाँ पे इस तरह शो होंगे ग्यारह बारह मतलब बाईस तो टोटल फोर्टी फाइव लेक्चर होते हैं जो चालीस मिनट का पैंतालीस मिनट का ये बातें मैं आपको बता चुका हूँ असल बात ये बताने वाली है कि भाई छुट्टियाँ तो नहीं है इसके अंदर आपके पेपर हो गए हैं तो फोरन एल ओपन करें और उसकी तरफ तो करें बाकी जिस तरह आपने अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आपने जो मिड की तैयारी थी वो किस तरह की है कौन कौन सी चीज़ों को आपने ज़्यादा फोकस किया है कि हैंड नोट्स को शार्ट नोट्स को या पुरानी एम फाइल को उसी तरीके से अपने अपने नेक्स्ट भी पेपर होने हैं कोई नई चेंज नहीं है सिवाए इस चीज़ के कि जो फाइनल टर्म का पेपर पैटर्न होगा वो थोड़ा सा लॉन्ग होगा इसमें ट्वेंटी सेवन थे उसमें ज्यादा इंसिक्यूज होंगे शॉर्ट क्वेश्चन भी ज्यादा होंगे और लॉन्ग क्वेश्चन भी ज्यादा होंगे क्योंकि सिक्सटी परसेंट का आपका जो पेपर है पोर्शन है मार्क्स का वो आपका एड होना है फाइनल टर्म से इस तो इसका मतलब है कि उसमें ज़्यादा क्वेश्चन होंगे और उसका पेपर का टाइम भी ज़्यादा होगा तो फौरी तौर पर दोबारा से एल एम एस की तरफ फोकस करें अपनी चीज़ें चेक करें और अपनी फीस वगैरह भी देख लें क्योंकि अब जैसे ही रिज़ल्ट आना है और रिज़ल्ट आ सक हो सकता है ये दस फेब को आ, दस फरवरी दो हज़ार तेईस को आपका रिज़ल्ट आ जाए और उससे पहले यूनिवर्सिटी ने आपका एक दफ़ा एल एम एस लाजमी बंद करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि अपना अकाउंट बुक चेक करें और जनवरी की जो भी फ़ीस आपके ज़िम्मे पेंडिंग है ये अपना एल एम चेक कर सकते हैं बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने पे की हुई है तो ये एक जनरल मैसेज होता है सबके लिए फीस ये जनरल चूंकि मैसेज होता है सबके लिए तो जिसकी पे होती है उसके तो फिक्र की ज़रूरत नहीं होती और तो जिनकी नहीं पे की गई वो लाजमी अपनी फ़ीस की फ़िक्र करें क्योंकि फौरी तौर तो पर एल एम ब्लॉक हो जाएंगे फिर फिक्र होगी फ़ीस जमा कराने की तो फीस भी जमा करा दें जनवरी की और उसके बाद मोस्टली जो मैसेज है इस वीडियो में कि छुट्टियां नहीं है भाई ये कि छुट्टियां कोई नहीं है और आगे सेम टू तो सेम वही चीज़ें चल रही हैं जो आपने मिड में की हैं जो मिड में गलतियां की हैं ये चीज़ है कि वो अगर आपने कोईज़ कोई मिस किया है असाइनमेंट मिस की है तो उन चीज़ों को मिस नहीं करना आपने और अब तक बहुत सारी चीज़ों के नंबर भी आना शुरू हो जाएंगे हो गए होंगे जैसे कि असाइनमेंट हैं या क्विज़ हैं जो आपने किए होंगे तो उनके नंबर नंबरों से आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा कि अब आपने कितनी मेहनत आगे करनी है और कितनी मेहनत आपको, आपको ज़्यादा तो आगे तो करने की जरूरत कि कोई चीज़ मिस ना होनी चाहिए हो पाए आपकी पूरे नंबर लगे आपके असाइनमेंट में क्विज़ में तो इसी तरह से आप ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं आपको रिस्क कम होता जाएगा और रिस्क यही होता है कि आपको जैसे पता है कि ट्वेंटी परसेंट असाइनमेंट क्विज़ के नंबर हैं ट्वेंटी परसेंट आपके मिड के एग्ज़ाम के नंबर आएँ तो आप मैक्सिमम जितने इन चीज़ों से ले लेंगे वही सबसे बेस्ट है आपको फिर ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपके मार्क्स पूरे होते जाएंगे मिस करने से फिर आपके आपको रिस्क बढ़ता जाएगा इन चीज़ों का ख्याल रखें असाइनमेंट क्विज जी डी वीज सब चीज़ों को फोकस रखें अच्छे नंबर लेने की कोशिश करें और फौरी तौर पर अपनी स्टडी स्टार्ट कर दें ताकि आपको आ, अगर आप टाइम वेस्ट करते हैं इस दौरान कुछ हफ़्ता आप चीज़ों को चेक ही नहीं करते तो फिर जैसे जैसे वक़्त गुजरता जाता है आपका बर्डन बढ़ता जाता है और वो बर्डन फिर आपके लिए परेशानी का बायस बनता है तो ये चीज़ें बस अब हम इसमें ज़्यादा बातें नहीं करें इस वीडियो में तो फोकस करें छुट्टियाँ ख़त्म हो चुकी हैं पेपर हो चुके हैं और स्टडी दोबारा से स्टार्ट हो चुकी है तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में ये आपका चैनल है सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा अगर किसी चीज़ की समझ ना आए या आपको पूछना हो मज़ीद तो आप कमेंट्स कर सकते हैं ताकि उसके मुताबिक आपको रिप्लाई किया जाए तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाफ़